الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة وكما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترمان گرامی حاضرین مسجد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل و کرم اسی کی یہ توفیق ہے کہ ہم سب مسجد میں جمعہ کی نماز کی ادائیگی کے لیے حاضر ہیں اللہ کریم ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے اور جو کچھ ہم سنے سنائیں اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین اللہ پاک نے ہمیں اور آپ کو جو دین عطا فرمایا ہے جس دین کے بارے میں فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام کہ اللہ کی نظر میں سب سے محبوب جو دین ہے پسندیدہ جو دین ہے وہ اللہ پاک کو اسلام پسند ہے دین کا ترجمہ صرف مذہب نہیں ہے دین ایک مکمل وے آف لائف ایک پورا پیکج کہ انسان کی زندگی کے جتنے شعبے ہیں اور ہو سکتے ہیں ہر شعبے سے متعلق قوانین ضابطے کہ ہاؤ ٹو ڈو ایوری تھنگ ہر عمل کو ہر ایکشن کو آپ نے کیسے کرنا آپ نے تجارت کیسے کرنی ہے آپ نے زراعت کیسے کرنی ہے آپ نے نکاح اور شادی کیسے کرنے ہیں آپ نے رشتے کیسے ڈھونڈنے ہیں آپ نے انتخاب کیسے کرنا ہے بچے کا اور بچی کا آپ نے تعلیم کے اندر نصاب اور سلیبس کون سا منتخب کرنا ہے آپ نے ترجیح کس چیز کو دینی ہے ترجیحات کس چیز کو پریفر کرنا ہے تو گویا مکمل پیکج کا نام دین ہے مکمل پیکج کہ آپ کے اخلاق کیسے ہوں آپ کا کردار کیسا ہو آپ کا کریکٹر کیسی ہو آپ نماز بھی ادا کرنے والے ہوں آپ زکوٰۃ دینے والے ہوں آپ صدقہ دینے والے ہوں آپ صاحب استطاعت ہوں تو حج کر مکمل پیکج کا نام اسلام اور فرمایا کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ کہ قیامت تک کے لیے اللہ پاک کی نظر میں پسندیدہ جو وے آف لائف ہے جو دین ہے وہ اسلام تو اسلام کے اس علاوہ قیامت تک آنے والی انسانیت کسی بھی اور راستے کا انتخاب کرے گی کسی بھی اور وے آف لائف کو اختیار کرے گی منتخب کرے گی فرمایا کہ فلن یقبل منہ اس کی طرف سے قبول نہیں کیا جائے وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور آخرت میں خائب و خاسر ہوگا ناکام و نامراد سورۃ طور کی میں نے آیت پڑھی فرمایا کہ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ نصیحت کرتے رہیے آپ پریچنگ کرتے رہیے آگے فرمایا کہ فَإِنَّ الذِّكْرَى يَقِينًا بلا شبہ نصیحت ایمان والوں کو نفع دیتی ہے اور دیتی رہے کس چیز کی نصیحت کس چیز کی یاد دہانی
आखिरत की याद दहानी। क्योंकि देखिए इंसान बड़ा कमज़ोर है, इंसान को कि कमज़ोरियों में से एक बहुत बड़ी कमज़ोरी यह है कि इंसान भूल जाता है, अक्सर बेशतर इससे भूल चुक हो जाती है, बातें भूल जाता है, चीज़ें भूल जाता है। आजकल तो भूलने की आम बीमारी, कॉमन बहुत, अक्सर बेशतर हम भूल जाते हैं। हमने अल्लाह रसूल को भुला दिया, हमने आखिरत को भुला दिया। इसलिए कुरान ने बड़ी सख्त ताकीद की है, फरमाया एक जगह कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाहा फअनसाहुम अन्फुसहुम। ऐ ईमान वालों, उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने अल्लाह पाक को भुला दिया, जो अल्लाह पाक को भूल गए और इसके रिएक्शन में, इसके बदले उनको किस चीज का सामना करना पड़ा। फरमाया कि फनसु अन्फुसहुम, गोया उन्होंने अपने आप को भुला दिया। गोया जो अल्लाह पाक को जिसने फरामोश कर दिया, अल्लाह पाक के अहकाम को फरामोश कर दिया, नज़रअंदाज कर दिया, वो शख्स खुद अपने आप से फरामोश हो, खुद फरामोशी कितनी ख़तरनाक चीज़ है कि आदमी अगर खुद फरामोश हो जाए, अपने आप को भूल जाए, अपने नफ़े नुकसान को भूल जाए, तो जाहिर है कि वो इंसान फिर इंसान नहीं रह पाता, वो जानवर से बदतर हो जाए। तो फरमाएं कि वज़क्किर, आप नसीहत करते रहें, आप लोगों को खबरदार करते रहें, आखिरत याद दिलाते रहें। आज देखिए कितना बड़ा आलमिया है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला को एक मानने वाले अल्लाह पाक की एक मानने को तैयार नहीं। हम सब तौहीद के कायल हैं, अल्लाह पाक को यकता और तने तनहा मानते हैं, वहदहु ला शरीक मानते हैं, अल्लाह पाक के साथ कोई शरीक नहीं, ना उसकी जात में न सिफा। लेकिन अल्लाह पाक की एक मानने को तैयार नहीं, अल्लाह पाक के अहकाम को हमने फरामोश कर दिया। तो अर्ज कर रहा हूं कि इस्लाम एक मुकम्मल पैकेज है, ऐसा नहीं कि आपने किसी एक अमल को ले लिया, फोकस कर दिया, उस पर आपने अमल किया, बकिया को आपने फरामोश कर दिया, तो इतना नजात के लिए काफी नहीं। अल्लाह पाक की मुकम्मल रज़ा और खुशनुदी के लिए और जन्नत में दाखिले के लिए काफ़ी नहीं। और यही वजह है कि हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह दावत और तबलीग का अमल, दावत और तबलीग का काम, ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह क़यामत तक चलता रहे। और यही वजह है कि हमारे यहाँ तबलीग दावत ऐसा ही फ़र्ज है जैसे नमाज फ़र्ज, जैसे रोज़ा फ़र्ज। चूँकि उलमा ने लिखा है कि तबलीग दावत के बगैर ना दीन हमारा बाकी रह सकता है, ना तरक्की कर सकता। दीन की बका, दीन की तरक्की का दारो मदार तबलीग दावत पर। अब देखें, हमसे पहले अगर लोग तबलीग ना करते, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अगर तबलीग दावत के हवाले से अपनी कुर्बानियां ना देते, कितनी कुर्बानियां हैं सहाबा कराम की और बाद के लोगों की, तो आज हम में से कोई मुसलमान ना होता। हम इस वक्त जो मस्जिद में बड़े इत्मीनान से बैठे हैं, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुनते और सुनाते हैं, तो कुर्बानियाँ हैं इसके पीछे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, बड़ी कुर्बानियाँ हैं, उन्होंने जान भी दी और माल भी पेश किया, और बल्कि अपनी ज़िंदगी का मकसद ही दावत और तबलीग को बनाया और दीन को बना। तो उलमा ने लिखा है कि नफ्स तबलीग दावत फ़र्ज़ ऐन हर शख्स की जिम्मेदारी। याद रखें कि हर वक्त 24 घंटे ऐसा अमल है या ऐसी नेकी है कि आप चाहें या ना चाहें, इट डजंट मेक ए डिफरेंस। आपकी तरफ से दावत फैल रही है, दावत जा रही है, अमली दावत जा रही है, आपका बिहेवियर, आपका तौर तरीका, आपका बर्ताव, आपका रिएक्शन, आपका हर एक्शन से दावत जा रही, आपके हर कौल से दावत जा रही। सुनने वाला ये सुनकर अंदाजा लगा रहा कि देखो ये मुसलमान है। और फिर आपके अच्छे और बुरे एक्शन की वजह से वो इस्लाम को समझ रहा है, इस्लाम को पढ़ रहा है। इसलिए याद रखें कि हम सबकी बड़ी डबल जिम्मेदारी, हम अगर कोई ऐसी हरकत, ऊंची हरकत करते हैं, गलत काम करते हैं, शरारत करते हैं, गुनाह करते हैं, तो देखने वाले सुनने वाले शायद ये समझते हैं कि ये इस्लाम सिखाता है।
इसलिए हम सबकी बड़ी सख्त रिस्पॉन्सिबिलिटी, बड़ी सख्त जिम्मेदारी कि हम अगर इस्लाम की तबलीग व इशाअत में मुईन व मददगार नहीं बन सकते, कोऑपरेट नहीं कर सकते, तो कम से कम इतना ज़रूर करें कि इस्लाम की इशाअत और तबलीग के रास्ते में रुकावट ना बने। आज हमारी वजह से इस्लाम की तबलीग रुकी हुई। हम अगर बीच से हट जाएं, लोग इस्लाम को अगर सिर्फ पढ़ें, तो शायद सारी दुनिया मुसलमान हो। हमारे अंदर जो तजाद है, डबल स्टैंडर्ड है, कॉन्ट्रडिक्शन है हमारे कौल व अमल में, कि हमारे जो अकायद हैं, हमारी जो बातें हैं, उसका डायरेक्शन अगर मशरिक की तरफ है, तो एक्शन जो हमारे हैं उनका डायरेक्शन मगरिब की तरफ। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े आला दर्जे के ताबेई गुजरे, बहुत बड़े सूफी, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े फकीह, बहुत बड़े मुहद्दिस। कहते हैं उनका एक मुरीद था, एक यहूदी शख्स, बहुत बड़ा फैन था हजरत, बहुत इज्जत करता था, एहतराम करता था। एक मरतबा हजरत ने पूछा कि तू इतना बड़ा मेरा फैन है, इतना बड़ा तू मेरा अकीदतमंद है, तो तू फिर मुसलमान क्यों नहीं हो जाता? उस यहूदी ने बड़ा अजीब जवाब, और हम सब के लिए बड़ा जबरदस्त लम्हे फिक्रिया इस उसके उस जुमले में। उस यहूदी ने कहा कि हजरत, काश कि ऐसा होता कि मैं मुसलमान हो जाता लेकिन आपकी तरह, लेकिन आपके स्टैंडर्ड का मैं मुसलमान हो नहीं सकता, आपका स्टैंडर्ड बहुत हाई, और आपके अलावा जो मुसलमान है मैं उन जैसा होना नहीं चाहता, चूंकि उनका स्टैंडर्ड बहुत लो है। इस जुमले पर आप गौर करें, कितना हकीकत पसंदाना जुमला है और सेंटेंस, कितनी सदाकत सच्चाई उस यहूदी के जुमले में, कि आप जैसा मुसलमान नहीं हो नहीं सकते, आप जैसा सच्चा, आप जैसा परहेजगार, आप जैसा मुत्तकी, आप जैसा इबादत गुजार, आप जैसा नेक मैं नहीं हो सकता, और आपके सिवा जो मुसलमान, कि मुसलमान भी हैं झूठ भी बोलते हैं, मुसलमान भी हैं गीबत भी करते हैं, मुसलमान भी हैं सूदी कारोबार भी करते हैं, मुसलमान भी हैं जुल्म करते हैं, मुसलमान भी हैं चुगली भी करते हैं, मुसलमान भी हैं चीट भी करते हैं, मुसलमान भी हैं फ्रॉड भी करते हैं, और ये कैसे मुसलमान हैं कि जिनको मरने का यकीन है, जिनको आखिरत का यकीन है, फिर भी आखिरत की तैयारी नहीं, मौत की तैयारी नहीं। अल्लाह करे कि अल्लाह करीम हम सबको दीन की समझ अता फरमाए। समझ असल में बहुत बड़ी चीज़ है अल्लाह पाक की तरफ से, दीनी समझ, क्योंकि समझ ही पर सारा दार व मदार। जितनी अच्छी आपकी समझ होगी उतनी अच्छा आपका अमल होगा। मेरे साथ कहते थे, देखो ये जमीन होती है ना, जमीन, लैंड, जमीन के अंदर अगर अच्छी बीज आप ना बोए ना, ना डालें, तो वो जमीन खसो खाशाक से भर जाती, वो जमीन उसके अंदर फिर जंगली किस्म के दरख्त उगने लगते हैं, पौधे उगने लगते हैं। यही हाल इंसान की अकल का है, समझ बूझ का है। अगर अपनी अकल को अच्छे अफकार से, अच्छी थिंकिंग से, अच्छे तसव्वुरात से उसको अगर आरास्ता आपने न किया, तो अकल भी हमारी उस घास फूस की तरह, उस खेत की तरह जंगल बन जाती, आज जो जंगल बन चुकी। हमारी अकल में अच्छी बात आ जाती नहीं, आती है तो ठहरती नहीं, बिल्कुल उस खेत की तरह जो खसो खाशाक से भरा हुआ। हमने अकल में कभी अच्छी बात डाली नहीं। बचपन से जो हमारी ग्रोथ हुई है, जो हमारी उठान हुई है, जिस अंदाज से हमारी तरबियत परवरिश हुई है, यही बताया गया है कि हम दुनिया में खाने पीने के लिए, ज्यादा से ज्यादा हमने माल बनाना, प्रॉपर्टी खरीदनी है, प्लॉट्स इकट्ठे करने, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे अकाउंट्स हो जाएं, और यही हमारा लास्ट फाइनल डेस्टिनेशन, इससे आगे कुछ है ही नहीं।
तो सुबह से लेकर शाम तक एक ही दौड़, एक ही हमारा गोल, एक ही विजन, उसी के सराउंडिंग में हम घूम रहे। तो बहरहाल कहने का मकसद देखेंगे, दीन एक पूरा पैकेज है, हमने काम बहुत करना है और वक्त हमारे पास बहुत कम है। नहीं पता कि कितने दिन बाकी हैं, नहीं पता कि कितनी रातें बाकी हैं, नहीं पता कि कितनी शाम, कौन सी शाम आखिरी शाम हो जाए हमारी जिंदगी की, नहीं पता। अब मौत एक ऐसी तल्ख हकीकत है, आप पूरी दुनिया आप घूम जाएं कि एक बंदा भी आपको, तकरीबन 6 अरब की आबादी में एक बंदा भी, एक इंसान भी आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहे कि नहीं जी, आई डोंट बिलीव इन डेथ, मैं डेथ को नहीं मानता। अल्लाह पाक के मुनकिर आपको मिल जाएंगे, अंबिया अलैहिस्सलाम के मुनकिरीन मिल जाएंगे, कुरान मजीद के मुनकिर मिल जाएंगे, अहादीस के मुनकिर, इनकार करने वाले, डिनाई करने वाले मिल जाएंगे, लेकिन एक शख्स भी आपको दुनिया में, पूरी कायनात में ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहता हुआ नजर आए कि आई डोंट बिलीव इन, आई डोंट थिंक सो, मौत नहीं। ऐसी हकीकत, बल्कि जो लोग अल्लाह पाक के मुनकिर हैं, एथियस्ट हैं, मुनकिरीन खुदा हैं, वो भी बिलीव करते हैं मौत के बारे में। ऐसी हकीकत, और हम जिंदगी ऐसे गुजार रहे होते हैं जैसे हमने कभी मर नहीं। हर रोज हम देख रहे होते हैं, सुन रहे, ऐलान मस्जिद से हो रहा होता, फला साहब दुनिया से चल बस। शायर कहता है ना कि आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है पल की खबर। अभी कुछ अरसा पहले जो कोरोना वायरस आया हुआ, कैसी हाहाकार मची हुई थी, कैसी सूरत हाल थी, अल्लाह अकबर, पूरी दुनिया के अंदर ऐसी बेकली, ऐसी बेचैनी, ऐसी बेसुकूनी, ऐसा स्ट्रेस। लेकिन वही भूलने की बीमारी, कोरोना चला गया, हम सोचते हैं कि ये भी एक हैपेंड था, हो गया खत्म, रात गई बात गई, बैक टू नॉर्मल, हम फिर अपनी बिजनेस में, अपनी तिजारत में, अपनी ज़राअत में ऐसे मसरूफ है, फिर अल्लाह पाक को हम भुला बैठे। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि दीन एक मुकम्मल पैकेज का नाम है। दीन सिर्फ नमाज नहीं है, दीन सिर्फ रोजा नहीं है, दीन सिर्फ सदका नहीं है, दीन एक मुकम्मल पैकेज, मुकम्मल वे ऑफ लाइफ। 24 घंटे की जिंदगी आपकी, कि हाउ टू डू एवरीथिंग, आपने हर एक्शन को, आपने मस्जिद में बैठना है तो कैसे बैठना, मस्जिद के आदाब क्या है, मस्जिद में एंट्री आपकी कैसे, आप दाहिना पांव मस्जिद के अंदर रखें, दुआ पढ़ते हुए अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक। मस्जिद से आप निकले, लेफ्ट फीट आप बाहर करें, आप दुआ पढ़ते हुए जाएं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फ़ज़ल। सोने से पहले, सोने के, उठने के बाद, हर एक्शन को आपने कैसे अंजाम देना है। इस्लाम ने हमें डिसिप्लिन सिखाया कि नमाज के जो वक़्त हैं, इन्ना सलात कानत अलल मोमिनीन किताबन मौकूता, याद रखो लोगों, नमाज वक्त के साथ फर्ज की। क्यों, कभी गौर किया करें, इस्लाम के हर हुक्म में इतनी हिकमत है, इतनी विजडम है कि आप काउंट नहीं कर सकते। नमाज हमें डिसिप्लिन सिखाती है। जुमा 1:15, जोहर 1:15, असर 4 बजे, 4 बजे मुसल्ले पे इमाम तशरीफ ले आते। ऐसा भी कहा जा सकता था दिन भर में 5 नमाजें एक ही साथ पढ़ लिया करो, लेकिन नहीं, डिसिप्लिन, कि आपके अंदर डिसिप्लिन पैदा हो, आप पंक्चुअल बने, पंक्चुअलिटी पैदा हो। लेकिन इंसान और जानवर में यही फर्क है कि जानवर की कोई चीज सिस्टमेटिक नहीं होती, जब चाह खा लिया, जहां चाह टॉयलेट के से फारिग हो गए, जब चाह खा लिया, जितना चाह खा लिया, लेकिन इंसान ऐसा नहीं। इंसान का हर चीज का एक तरतीब, वक्त मुतय्यन होना चाहिए, हमने ब्रेकफास्ट इस वक्त करना है, हमें लंच इस वक्त खाना है, हमें डिनर इस वक्त खाना है, हमें चाय इस वक्त पीनी है, सिस्टमेटिक हर काम। यही वजह अल्लाह पाक ने जो शऊर और अकल इंसान को दिया, किसी और मखलूक को नहीं दिया।
इंसान अकल और शऊर से पता लगाता है कि सही और गलत क्या है, हक और बातिल क्या है, ब्लैक एंड वाइट क्या है। अब देखें आज नमाज 1:15 थी और देखें कि आधी मस्जिद भी नहीं भरी। यानी किस कदर अफसोसनाक सूरत हाल है हमारी। और बड़ी अजीब बात यह है कि यहां के लोग यानी हरकतें ये हैं और यहां बैठे बैठे लोग दूसरे लोगों को, बाहर के लोगों को कह रहे होते हैं कि जी अमेरिका वाले और लंदन वाले ऐसे। हमारी यहाँ हालत ये है कि मस्जिद के बाहर रश लगा रहता है कि डोर खुले और दाखिल हो और वो सवाब पा जाएं जो पहले शख्स को सवाब का अजर का वादा सुनाया गया हदीस के अंदर। पूरी मस्जिद फुल होती है फजर की नमाज, लंदन की बात में कर रहा हूं, अभी मैं फुलवारी शरीफ से आ रहा हूं, हारून कॉलोनी में फजर मैंने देखा पूरी मस्जिद भरी हुई। वाह आरा वालों वाह, कमाल कर दिया आप लोग। शायर कहता है कि वाए नाकामियां मताए कारवां जाता रहा और कारवां के दिल से एहसास जिया जाता रहा। आज हमें एहसास भी नहीं है कि हम कितने जाय हो रहे हैं, जिंदगी हमारी जाय हो रही है। अब भी समझ बूझ अकल शऊर नहीं आ रहा। याद रखें अल्लाह पाक से जितना रिश्ता आपका कमजोर होगा खुदा की कसम दुनिया में भी आप कामयाब नहीं हो पाएंगे। खसर दुनिया वाला आखिर, जिसने अल्लाह पाक को न पाया उसने खुदा की कसम कुछ ना पाया, जीरो। जितनी चाहे वो डिग्री इकट्ठी कर, जिसे खुदा ना मिला उसे कुछ ना मिला। याद रखें जुमा का दिन है ये सूरत हाल, इतना मुकद्दस दिन। हदीस में आता है कि जुमे के दिन अल्लाह पाक ने एक घड़ी रखी, एक ऐसा वक्त रखा है कि उस वक्त में आप जो दुआ करोगे अल्लाह पाक कबूल कर। कुछ उलमा ने फरमाया कि दो खुतबों के दरमियान जो वक्फा होता है ना, जिसमें यहां कुछ लोग भुन भुन आवाज आती रहती है, टोक करते रहते हैं, फरमाया कबूलियत की घड़ी है वो, उसको जाया ना करो, उसमें कोई दुआ मांग लो, कोई छोटी सी दुआ मांग, कुछ नहीं तो अल्लाहुम्मा मग़फिरली कह दिया करो, या अल्लाह मेरी मग़फिरत। इतना कीमती वक्त होता है दो खुतबों के दरमियान जब इमाम बैठता है, इतना कीमती वक्त। बाज़ उलमा ने कहा कि असर से मगरिब के दरमियान बहुत कीमती वक्त जुमे के दिन कबूलियत के वक्त होता है। लेकिन ये उसके लिए ना जिसे परवाह हो, हमें परवाह ही नहीं आखिरत जितनी होनी चाहिए। मैं सूरत हाल देख के परेशान हो जाता हूं, या अल्लाह वो लंदन वाले, वो अमेरिका वाले, बड़ी उनकी पुराइश जिंदगी, तायुश वाली जिंदगी, बहुत लग्जरियस लाइफ, बहुत आरामदेह बेड, बहुत आरामदेह सोफा, बहुत आरामदेह घर, क्या आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लेकिन मस्जिदों का हाल यह है कि फिर मस्जिद भी वैसी बनाते हैं जैसी जैसा उनका घर होता है। इतनी शानदार मस्जिद, फिर मस्जिद का निजाम, फिर मस्जिद में नमाजी और तलावत और जिक्र और अज़कार और डिसिप्लिन, आप देखें तो दंग रह जाए। मजाले को शूज उस तरीके से जैसे हम लोग रख के आते हैं, वहां बिखरा हुआ शूज हो कोई, ऐसा लगता है कि हर शख्स पैदाशी तौर पे ऐसा सिविलाइज पैदा होता है, उसे किसी तरबियत देने की जरूरत नहीं। लोग चल रहे होते हैं, अगर टिश्यू की जरूरत हुई पॉकेट से निकाला, बाहर नहीं फेंकेंगे वो, डस्टबिन अगर नजर आएगा तो डालेंगे, फिर पॉकेट में रख लेंगे, तलाश करके उसमें डालेंगे। मजाले कोई शख्स रास्ते में कुछ स्वीट खा के उसका कोई हिस्सा जमीन पर डाल देंगे, सवाल नहीं पैदा होता। अल्लामा इब्न सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि याद रखना, जब कोई कौम बातिल अकीदों के बावजूद, बातिल नजरियात के बावजूद तरक्की कर रही है, तो याद रखना इसका मतलब यह है कि उन्होंने हक का कोई हिस्सा अपनाया हुआ है, उन्होंने हक का कुछ हिस्सा अपना लिया है जिसको वो फॉलो करते हैं, जो तरक्की करा सकते। और अगर कोई कौम हक पर होने के बावजूद, अकीदा हक है, दीन हक है, अकायद हक है, इसके बावजूद अगर दुनिया में वो जवाल पजीर है, जलील खार रुसवा अगर कोई कौम हो रही है,
अहले हक होने के बावजूद फरमाया कि इसकी अलामत यह है कि उसने बातिल का तरीका अपना लिया। आज बिल्कुल यही हाल है मुसलमानों के साथ। अकीदा हमारा बहुत खूबसूरत, दीन हमारा बहुत खूबसूरत, आमाल हमारे बिल्कुल सड़े हुए, सड़ी हुई बिरयानी और सड़े हुए सालन की तरह ताफुन मारता हुआ। इट डजंट मेक सेंस। अल्लाह पाक के यहां यह तरीका नहीं काबिल कबूल। यहूदियों के बारे में फरमाया गया, बड़ी अजीब बात फरमाया कि अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद, कि अल्लाह की किताब की बात चीजों को तुम ले लेते हो, बाज को छोड़ देते हो, यानी जो चीज सूट करती हो तुमने ले लिया। जैसे हम आज हमारा हाल, हलवा खाना बहुत सूट करता है, खजूर खाना बहुत सूट करता है, अच्छे अच्छे अतर लगाने बहुत सूट, मीठी मीठी सुन्नत बहुत अच्छी लगती है हमें, जो सूट करती है हम ले लेते हैं। जुम्मा की नमाज सूट करती है हमने ले लिया, कि जरा सा आउटिंग भी हो जाएगी, फ्रेश एयर आगे आ रही है, कुछ मौलाना साहब सुनाएंगे, कुछ तफरी ले लेंगे मौलाना साहब की आवाज़ देख के, देखते हैं गला कैसा है उनका, गला सुन लें जरा, तर्ज देख लें, अमल की नीयत तो नहीं है इल्ला माशा, गले देखने के हम आते हैं कि इनका तर्ज कैसा है, देखें कैसे तर्ज कैसे मारते हैं। तो बहरहाल मेरा ये चूंकि आखिरी जुमा था, जो कुछ मैं देखता हूं हालात, तबीयत अंदर से बहुत दुख होता है, गम होता है देख के, मैं चाहता हूं कि ये मेरा इलाका भी ऐसे लोगों से भर जाए जो इलाके जो लोग फिक्रमंद हैं, दर्दमंद लोगों से आज दुनिया खाली हो गई। शेख ज़करी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आज दुनिया अकलमंदों से और दानिशमंदों से भर गई है और दर्दमंदों से खाली हो गई। बहरहाल आपसे गुजारिश है कि देखें नमाज की पाबंदी करें। सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में पूछें, अपने आप को मस्जिद से जोड़ें, दीन पर चलने में याद रखें सिर्फ आखिरत नहीं है, बार बार मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, अल्लाह पाक उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पर चलने में सिर्फ आखिरत का फ़ायदा नहीं, दुनिया का भी फ़ायदा। आप ट्राई करके देखें, दुनिया में बहुत से फार्मूले को लोग ट्राई करते हैं, एक मरतबा इस्लाम को ट्राई करके देखें, कम अज़ कम 40 दिन पाबंदी से नमाज़ पढ़ के देखें आपकी ज़िंदगी में कैसा इनकलाब आता। 40 दिन अपने आप को गीबत से बचाएँ, किसी की दिल आज़ारी से बचाएँ, किसी पर जुल्म करने से बचाएँ, माँ बाप की खिदमत करके देखें कि ज़िंदगी आपकी कैसी कामयाब कामरान होती। तो अल्लाह पाक हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची महब्बत, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तबा अल्लाह हम सबको अता फरमाए। मस्जिद से अल्लाह करीम हम सबको ज़ौक़ शौक़ के साथ मस्जिद में आने की तौफीक अता फरमाए। और संडे के दिन दरस कुरान भी होता है, उसमें भी आपसे गुजारिश है कि थोड़ा सा वक्त निकाल के दरस कुरान में आए, कुरान सीखें, कुरान की तफसीर सीखें, कुरान मजीद समझें। देखें आप समझेंगे तभी तो आगे समझाएं। आज दूसरे मजाहिब वाले क्यों कामयाब हो जाते हैं हमें उल्लू बनाने में, हमारे ईमान के लूटने में, क्योंकि हमें पता है कोई नहीं, हमें अपने अकीदों के बारे में पता नहीं, हमें तौहीद के बारे में पता नहीं, हमें रिसालत के बारे में पता नहीं, हमें ख़त्म नबूवत के बारे में पता नहीं, हमें पता नहीं, कौन बताएगा। ज़ाहिर है कि आप मस्जिद से जुड़ें, ये उलमा बहुत बड़ी नेमत है, ये आइम्मा किराम, इनसे आपका रिश्ता हो, इनसे आपका ताल्लुक, इनसे मसाइल पूछें, इनसे आप कुरान मजीद सीखें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह करीम फिर आपकी दुनिया भी बनाएंगे और आखिरत भी। अल्लाह करीम जो कुछ सुना सुनाया गया अमल कि अल्लाह करीम हम सबको तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।